नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ब्लॉग में चंदन गाजीपुरिया ब्लॉग। जैसा कि हम देख रहे हैं ये भी सेकंड टाइम की फ्लाइट की यात्रा है। रात में मेरा टिकट मैंने बोर्डिंग पास बाहर से ही निकाल लिया था। अभी लगेज वगैरह सब कुछ हो गया। बाकी अभी मैं एंट्री हुआ यहाँ बाद में अभी जाऊँगा तो मैं दिखाता हूँ। इधर से एंट्री हुआ यहाँ गेट, इधर से एंट्री करके सामने फ्लाइट, इसलिए जब टाइम हो जाएगा हमारा तो एंट्री लेंगे फ्लाइट के लिए। होटल पता नहीं क्यों ब्लर आ रहा है मेरे बैकग्राउंड में, दोबारा से करके देखता हूँ। जैसे कि देख रहे कि मैं अभी चेक करा के बोर्डिंग करा के मैं अंदर आ चुका है। वेट कर रहे कि तो फ्लाइट का टाइम है तो वो बैठेंगे। सारे जो ऑफिसर का वहाँ पर चेक होता है सेकेंड टाइम है। अभी जैसा कि देख रहे हैं कि इधर अभी टाइम हो चुका है लेकिन एंट्री अभी नहीं हो रही है। पता नहीं कुछ दिक्कत है यहाँ पर, कुछ डिले हुआ। लोग ऐसा घर ही हम चारों तरफ से घेर के खड़े पड़े हैं, तब देख सकते हैं कैसे। बाकी आप पीछे से अपनी लाइन में दिखा सकते हैं। देखिए कानून जैसे फ्लड होने के कारण से वो नाव अच्छा रखे सही बनारस वाले हैं। लेकर मैं बोर्डिंग करा के एंट्री करना है। अभी यहाँ जाएंगे आपको बात दिखाते हैं। यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा भाई, मिलेगा मिलेगा आगे के लिए वो लोग आएंगे 50 रुपये क्या बैठेंगे, ऐसी गलती करना पैसा ही नहीं चलेगा। चलो अभी तो वहाँ जा लेंगे, चलो खाना ले लेंगे। हो चुका है भाई, प्लेन में बैठेंगे तब खाना मिलेगा। लॉस पे निकल जाएंगे लोग। आगे फ्लाइट के पास जैसा कि लोग जा रहे हैं, कैसे लोग जा रहे हैं। जैसे देख रहे हो दोस्तों, फ्लाइट के अंदर आ गया और विंडो वाली सीट है। का नंबर होगा ना, पी को बोल रहे हो, आपसे बात करेंगे। आप बुक करके बताओ, ठीक है तो बात Please ensure that your baggage is stored in the overhead or under the seat in front of you.
तो दोस्तों जैसा कि मैं बनारस आ चुका है, बाकी देख रहे हैं मेरे इधर से बैग आ रहा है, अभी आने वाले राउंड पे फर्स्ट राउंड में आ चुकी। जैसा कि देख रहे हैं कि भी एक ग्रीन वाला बैग मेरा आ रहा है, ये रहा। बाकी एक आदमी उसे उठा के चेक कर रहा था कि ये मेरा बैग है क्या।